Good day, class. Today we are going to do something like a banking system in Pakistan. So overall, we'll be discussing that how, what is bank, how it works, especially in the context of Pakistan. Introduction to banking. ये word कहाँ से आया? Bank. These are the different words जहाँ से ये bank आहिस्ता आहिस्ता आपका reform हुआ. Then what is the definition? Under English common law, a banker is defined as a person who carries out the business of banking, which is specified as, yani uske kya kya kaam hai? Pehla, conducting current accounts for his customers, yani ye bank ke andar jo accounts bante hain customers ke, paying checks drawn on him, jo bank ke upar hum checks draw karte hain ke ye payment karo, उसके लिए वो पेमेंट करती है. एंड कलेक्टिंग चेक्स फॉर हिज कस्टमर्स, या बैंक्स को जो कस्टमर्स के मद में जो चेक्स मिलते हैं उनको ये कलेक्ट करती है. तो बेसिकली यू ऑल नो द कॉन्टेक्स्ट ऑफ बैंकिंग के होता क्या है. वहां पे अकाउंट्स होते हैं, चेक्स होते हैं, मनी रिसीव होती है, मनी की पेमेंट होती है. सो दिस इज ऑल बैंक अबाउट. Canley says, a bank is an institution which receive deposits and advances loans. ये एक definition है कि जिसमें bank के बारे में बताया गया है कि ये क्या करती है. एक तो deposits यानी आप लोगों के पैसे receive करती है और आप लोगों के लिए loan का arrangement करती है. ये bank का important काम था. Talking in the context of Pakistan, that is the Banking Ordinance 1962, banking means the accepting of purpose of lending or investing of deposits of money, yani wahi lend karti hai ya accept karti hai deposits from the public, theek ho gaya, aur phir repay karti hai jab wo demand karte hain unko or otherwise, and withdrawable by checks, drafts or otherwise, ya logon ko facility deti hai ki unhone jo payments rakhwai hui thi wo withdraw bhi kar sakte hain check ke through, draft ke through ya koi aur tarika, wo bank describe karti hai. Earliest forms of banking, these are the countries जहाँ पे सबसे पहले bank introduce हुआ, Mesopotamia, Egypt, India, China, Greece, Rome. These are the countries जहाँ पे bank सबसे पहले initiate हुआ अपने raw form में. Central bank, अच्छा जी, history. Before independence, Reserve Bank of India was the central bank for both Pakistan and India. Yani ye kahan se hamara central bank start hua ke pre-partition 1947 se pehle hamare paas Reserve Bank of India ke naam se ek central bank hota tha kyunki combined tha country. Phir 30th December 1948 ko British government distributed reserves between both the countries, that is 70-30 ratio. 70% ratio India ke paas raha and the 30% was given to Pakistan. On 1st July 1948, State Bank of Pakistan was founded. ठीक हो गया, यानी ये हमारी, इसीलिए हमारे जो फिस्कल ईयर है पाकिस्तान के अंदर वो 1st जुलाई से शुरू होता है. जून में आपका बजट आता है कि 1st जुलाई से किस तरह से ये बजट यूज होगा. तो पाकिस्तान का फिस्कल ईयर स्टार्ट्स फ्रॉम 1st July to 30th June. A large rules and regulations introduced in 1956. 1956 के अंदर बहुत सारे सेट ऑफ रूल्स या रेगुलेशंस आप कह सकते हो डिसाइड हुए कि बैंक्स ने कैसे परफॉर्म करना है. ओके, थोड़ा सा बैंक के अंदर मॉनेटरी पॉलिसी का टच है क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी, मनी सप्लाई कंट्रोल जो होता है वो बैंक्स के थ्रू ही होता है. तो हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं कि यहाँ पे किस तरह से है. कि अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर हैरी जॉनसन, अ पॉलिसी इम्प्लॉइंग द सेंट्रल बैंक्स control of the supply of money, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि किस तरह से money supply banks के through government कराती है, is an instrument for achieving the object of general economic policy or monetary policy, जिसके objectives क्या हैं? Rapid economic growth को बढ़ाना चाहिए, price stability ले आए, exchange rate आपका stable हो, balance of payment जो है वो equilibrium में हो. इसका मतलब जितनी government receive करती है through exports, इम्पोर्ट्स भी एटलीस्ट उतनी तो होनी चाहिए, उससे कम हो तो अच्छी बात है. फुल एम्प्लॉयमेंट यानी आपके सारे लोग ऑन जॉब्स हैं. उसके बाद न्यूट्रलिटी ऑफ मनी, कि मनी सप्लाई एक
एक फॉर्म में है, आर्टिफिशियल मनी नहीं क्रिएट की जा रही है जिसमें रिजर्व्स नहीं है, या इक्वल इनकम डिस्ट्रीब्यूशन जो हम लोगों ने फिस्कल पॉलिसी के चैप्टर में कवर किया कि इनकम डिस्ट्रीब्यूशन शुड बी फिस्कल इक्वल. तो ये चीजें हैं जो मनी सप्लाई के से बिलोंग करती हैं और ये स्टेट बैंक्स के थ्रू कंट्रोल करवाता है. नाउ वी हैव कमर्शियल बैंक्स. सो एक तो हमने क्योंकि लास्ट डिस्कस किया स्टेट बैंक, सेंट्रल बैंक, जो बैंकर ऑफ द बैंक्स कहा जाता है जिसको. अब ये बैंक कभी भी डायरेक्टली हमारे अकाउंट्स स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में तो नहीं है ना. हम सबके जो बैंक अकाउंट्स हैं वो HBL, ABL, UBL जो भी हैं, ये सारे कमर्शियल बैंक्स हैं आपकी कंट्री में. तो थोड़ा सा लेट्स सी कि इनकी क्लासिफिकेशंस कौन सी होती हैं. नंबर वन, क्लासिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ फंक्शंस, यानी उनके किस तरह के काम हैं. जैसे सेंट्रल बैंक कमर्शियल बैंक हो गया, इंडस्ट्रियल बैंक है, एग्रीकल्चरल बैंक है, एक्सचेंज बैंक है जो मनी एक्सचेंज के लिए काम आता है. फिर उसके पास हमारे पास सेविंग बैंक्स हैं, जैसे आपका नेशनल सेविंग स्कीम हो गया, इन्वेस्टमेंट बैंक है जैसे माइक्रो फाइनेंसिंग बैंक्स हो गए, मॉर्गेज बैंक है जो लोन्स के लिए हेल्प करता है, और माइक्रो फाइनेंस बैंक्स जो छोटे लेवल के लोन्स देते हैं. तो ये सारे फंक्शंस हो सकता है कि एक कमर्शियल बैंक भी परफॉर्म करता हो. यानी जैसे हमारे पास हो सकता है कि आपका एक कमर्शियल बैंक हो सकता है वो एग्रीकल्चर फैसिलिटी भी देता हो, सेविंग फैसिलिटी, इन्वेस्टमेंट फैसिलिटीज भी देता हो, लेकिन हो सकता है उसमें से कुछ फंक्शंस वो परफॉर्म करता हो, कुछ वो ना करता हो. तो बेसिकली दीज आर द फंक्शंस जो एक बैंक परफॉर्म करता है. ओके, नाउ वी हैव बैंक अकाउंट्स. दैट इज हमारे पास कितने बैंक अकाउंट्स होते हैं. बैंक अकाउंट्स आर थ्री अकाउंट्स बेस्ड अपॉन द कमोडिटी एंड बिजनेस नीड्स, सैलरी नीड्स, बोरोइंग नीड्स या डेट क्लियरिंग नीड्स. हम बैंक अकाउंट क्यों बनाते हैं, क्योंकि बैंक अकाउंट हम क्यों रखते हैं, सेफ्टी नीड्स. यानी अगर आपके पास जाहिर कैश ज्यादा है तो यू पुट इट इन द बैंक फॉर टू सेव इट. फिर बोरोइंग नीड्स, कि हम बैंक में पैसे इसलिए रखते हैं समटाइम्स के हम बोरो कर सकें दोबारा, या हम बैंक से लोन ले सकें. और डेट क्लियरिंग नीड्स, यानी अगर आपने बैंक से पहले कोई लोन लिया हुआ है तो उसको वापस करना है. तो इन सारे सर्कमस्टेंसेस में यू नीड अ बैंक अकाउंट. उसके बाद हमारे पास टाइप्स ऑफ बैंक अकाउंट्स हैं, द फॉलोइंग अकाउंट्स. नंबर वन, सेविंग अकाउंट, जो आपका PLS अकाउंट होता है जिसके ऊपर थोड़ा सा प्रॉफिट मिलता है. करंट अकाउंट, दैट इज फॉर बिजनेस पर्पज मोस्टली. और फिक्स डिपॉजिट अकाउंट, दैट दीज आर द अकाउंट्स जो हम लोग होल्ड करते हैं एक फिक्स्ड अमाउंट से. इनकी डिटेल्स वी विल बी डूइंग इन द कमिंग स्लाइड. सेविंग अकाउंट, फॉर द पर्पस वी सेव मनी फॉर देयर मंथली इनकम. इट कैन बी ओपन विद अ मिनिमम ऑफ ₹100. फीचर्स, इंटरेस्ट रेट्स मिलता है. यानी ये वो बैंक अकाउंट्स हैं जो नॉर्मली हम सबके पास होते हैं फॉर द सेविंग पर्पस हम रखते हैं, जिसमें हमारी सैलरीज आती हैं, क्योंकि इस अकाउंट के ऊपर आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट मिलता है. मिनिमम मंथली बैलेंस हमने एक मेंटेन रखना होता है, यानी आप इस अकाउंट को बिल्कुल खाली नहीं कर सकते हो. अनलिमिटेड ट्रांजैक्शंस, आप जितनी मर्जी ट्रांजैक्शंस करो थ्रू चेक, थ्रू ATMs. इसमें ATM एक्सेस भी अवेलेबल होता है. चेकबुक ऑप्शन होती है. जाहिर है आप सबके IGS बैंक अकाउंट्स होंगे तो यू ऑल्सो हैव अ चेकबुक. ऑनलाइन बैंकिंग सर्विस भी इसमें आपको आपका बैंक प्रोवाइड करता है. और opening deposits and balances, हर महीने के एंड पे जब बैंक वो क्लोज करता है और आप अगले महीने में जाते हो तो वो बैलेंस आपका आगे नेक्स्ट मंथ के लिए ओपन होता है. तो दीज आर द फीचर्स ऑफ अ सेविंग अकाउंट. देन वी हैव करंट अकाउंट, अकाउंट इन विच यू कैन डिपॉजिट एंड विदड्रॉ एट एनी टाइम. दिस अकाउंट स्पेशली मेंटेन फॉर ट्रेडर्स एंड बिजनेसमैन. यानी ये एक बिजनेस पर्पज अकाउंट है. क्यों? कैश और डेबिट कार्ड, इसके लिए आपका डेबिट कार्ड भी यूज हो सकता है या कैश भी चलता है. डायरेक्ट डेट्स, इसमें हम थोड़ा सा बिजनेस लोन्स भी ले सकती है. चेकबुक इनको भी मिलता है. ऑनलाइन या टेलीफोन बैंकिंग भी यहाँ पे होती हैं. इंटरेस्ट रेट भी टू सम एक्सटेंट है. पोस्ट ऑफिस ब्रोशर्स है और ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी. बेसिकली ये एक इम्पोर्टेंट फीचर है जो हमारे सेविंग अकाउंट्स में नहीं होता, कि बिजनेस बैंक अकाउंट के अंदर ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी का मकसद ये कि इन केस अगर बिजनेस ने एक चेक इशू कर दिया है सपोज, और लेट्स से कि उसके पास
10,000 थे अकाउंट में और बिजनेस ने एक चेक इशू कर दिया करंट अकाउंट से 15,000 का. अब वो बैंक बिजनेस की रेपुटेशन को सेव करने के लिए बिजनेस की बात करके कस्टमर को 5,000 का ओवरड्राफ्ट करके 15,000 का चेक क्लियर कर देता है. यानी बिजनेस को थोड़ी सी एक लोन फैसिलिटी देता है कि उसकी रेपो ना खराब हो और वो फिर एक लायबिलिटी क्रिएट होती है जो बाद में वो क्लियर कर देते हैं. तो ये हमारे अकाउंट्स में नहीं होता, हमें उधार बैंक नहीं देता, लेकिन बिजनेस अकाउंट्स में या करंट अकाउंट्स में ये फैसिलिटी अवेलेबल होती है. द लास्ट थर्ड इज द फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट्स. द अकाउंट इज मेंटेन्ड फॉर दोज पीपल हु हैव सरप्लस बट नो नीड इन नियर फ्यूचर. यानी ये वो पैसे हैं जो यू हैव इट और आप उनको सेव करते हो फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, कि आपको उस एक साल के अंदर उनको खर्च करने की जरूरत नहीं होती. ये नॉर्मली प्रॉफिट्स होते हैं इस अकाउंट पे, आप लोगों को मंथली या एनुअली प्रॉफिट मिलता है. जैसे आप लोगों ने सुना होगा नॉर्मली कि हमने बैंक में इतने लाख या इतना अमाउंट फिक्स में रखवा दिया है, तो उसका एक मंथली या एनुअली एक प्रॉफिट होता है. उसकी टर्म्स ऑफ डिपॉजिट होती है कि आप कोई कंडीशन होते हैं कि आपने कितना कितना अमाउंट रखवाना है. एक स्पेसिफिक पीरियड होता है जिसके लिए आपको वो लाजमी अपने फिक्स कराना है, लाइक 1 ईयर, 3 ईयर, 5 ईयर और 10 ईयर्स. उससे पहले अगर आप विड्रॉ करोगे तो वो आपको इंटरेस्ट उस पे कम पे होगा. इसमें भी इंटरेस्ट पेमेंट्स होती हैं. और विड्रॉल फ्रॉम फिक्स डिपॉजिट अकाउंट्स भी अलाउड होता है. फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट्स जो इसके ऊपर आपको फिर मजीद आप उसमें और भी रिसिप्ट या एडिशंस कर सकते हैं. ओके, चेक्स. ये तो नाम आप सबने सुना होगा क्योंकि हमें ये सारे अकाउंट्स को यूज करने के लिए चेक चाहिए. अ निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1981, ये पाकिस्तान का एक लॉ है 1881, जो डिफाइन करता है चेक को. यानी ये एक ऑर्डिनेंस है, एक लॉ है जो हम 1881 से फॉलो कर रहे हैं. अ बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉन ऑन अ स्पेसिफिक बैंकर एंड नॉट एक्सप्रेस्ड बी पेएबल अदरवाइज देन ऑन डिमांड. यानी ये चेक क्या है, ये एक अमाउंट है जो आप साइन करके किसी भी बैंकर को दे देते हो या किसी भी बंदे को, और जब तक वो डिमांड करने के लिए चेक बैंक में नहीं लेके जाएगा उसको वो पैसे नहीं मिलेंगे. तो ये एक आपका आप कह सकते हो कि एक बिल ऑफ एक्सचेंज है कि आप ये चेक दो और उसके अगेंस्ट में आपको पैसे मिलेंगे. फीचर्स ऑफ अ चेक must be written or signed by the drawer. आपने चेक की शक्ल भी देखी होगी, शायद साइन भी किए हो, तो जाहिर है उस पे अमाउंट यू हैव टू राइट एंड देन यू हैव टू साइन इट एज वेल. कंटेन अनकंडीशनल ऑर्डर, यानी इसमें कोई भी कंडीशन नहीं है कि यू जो चेक लेके आएगा वो ये कंडीशन पहले पूरी करेगा फिर उसको अमाउंट मिलेगा. इशूड ऑन अ स्पेसिफिक बैंकर ओनली, यानी एक स्पेसिफिक बैंक के लिए ही ये होता है. अमाउंट मस्ट बी क्लियर्ड, इसके ऊपर जो अमाउंट है वो क्लियर होना चाहिए. एंड ऑलवेज पेबल ऑन डिमांड, जब तक आप बैंक में चेक नहीं लेके जाओगे आपको वो पैसे नहीं ट्रांसफर होंगे. देन वी हैव टाइप्स ऑफ चेक्स. वी हैव ओपन चेक, वी हैव क्लोज चेक, वी हैव बेरर चेक्स एंड वी हैव ऑर्डर चेक्स. नाउ वी कम टू द इस्लामिक बैंकिंग इन पाकिस्तान. यू गाइज मस्ट बी नोइंग कि पाकिस्तान के अंदर इस्लामिक बैंकिंग भी चलता है. इस्लामिक परस्पेक्टिव क्या है, क्योंकि ये एक नया रिलीजन नहीं है, इकोनॉमिक ग्रोथ इसका मेन चैनल है और इनकी भी पर्पस यही है कि ये सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस, यानी सोशली और इकोनॉमिकली एक बैलेंस तरीके से चले. ये नहीं कि जिसने लोन लिया है उससे आप इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लेते जाएं. देन इट फैसिलिटेट्स इंटरनेशनल ट्रेड. ये बैंक्स भी आपको ट्रेडिंग में फैसिलिटेट करती हैं. ग्लोबल डेवलपमेंट एंड पॉवर्टी रिडक्शन, ये एक इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है इन बैंक्स का, कि आपको डेवलप करती हैं ट्रेड वाइज, यानी ट्रेड फैसिलिटेट भी करती हैं, ट्रेड एडवाइस भी करती हैं, और पॉवर्टी को खत्म करने के लिए भी ये लोग इंटरेस्ट फ्री या लीस्ट इंटरेस्ट पे लोन्स देते हैं. टूल्स फॉर अचीवमेंट ऑफ सोशियो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, यानी इनके पास सोशियो इकोनॉमिक एक बैलेंस, एक ऑब्जेक्टिव अचीव करने के टूल्स, मुदारबा मुशारका ये जो है कि इस्लामिक सिस्टम से किस तरह से चलना चाहिए. उसके बाद जकात डिस्ट्रीब्यूशन, ये बैंक्स फॉलो करते हैं पाकिस्तान के अंदर, कि आपके हर अकाउंट सालाना आपके अकाउंट से एक जकात की डिडक्शन होती है जो फिर नीडी लोगों के पास जाता है. यूज इस इस्लामिक मेथड ऑफ फाइनेंसिंग दैट इज रिबा, यानी ये एक फिक्स्ड इंटरेस्ट सूद की बजाय
रिबा जो इस्लामिक शरिया के अंदर है इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट उस पे बेस करता है. मेजर्स टेकन फॉर इस्लामाइजेशन इन पाकिस्तान. पाकिस्तान इज एन इस्लामिक कंट्री, यानी रिबा इंटरेस्ट जो सूद इस्लाम में फिक्स परसेंटेज पे हराम है उसको ये लोग एक प्रॉफिट शेयरिंग पर्पस के हिसाब से लेके आते हैं कि हम बजाय आपको फिक्स इंटरेस्ट दें उससे बेहतर है कि हम ये अमाउंट कहीं जो है बैंक इन्वेस्ट करेगा और उस पे जो प्रॉफिट है जो फ्लक्चुएट करता है हमेशा सेम नहीं होता उस हिसाब से फिर आप लोगों को ये अगेंस्ट में इंटरेस्ट देता है जो अमाउंट आपने यहाँ रखवाया होता है. पाकिस्तान इज एन इस्लामिक कंट्री. द 8th अमेंडमेंट ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके हिसाब से हमारे पास ये इस्लामिक बैंकिंग सिस्टम चल रहा है. दिस इज अ वेरी डिटेल्ड टॉपिक ऑफ इस्लामिक बैंकिंग शरिया एंड डिफरेंट जो मोड्स हैं ऑफ इस्लामिक फाइनेंसिंग. तो दैट वील बी डूइंग इन इन द कोर्सेज ऑफ बैंकिंग एंड फाइनेंस इफ यू हैव इन योर कमिंग सेमेस्टर्स. थैंक यू.